ह्यूमन हेल्थ, डॉक्टर जे चंद्र मिश्रा, यूट्यूब पर हमारा आप मिलते हैं। और प्रोग्राम है आओ अपने शरीर से बात करें के अंतर्गत हम ये चाहते हैं कि हम और आप इस चैनल पर मिलें और हम और आप अपने शरीर की से बात करें। शरीर से बात करने का शरीर के अंग प्रत्यंग में होने वाली व्यवस्थाओं की बात करें, जिससे कि हमें हेल्थ एक्सीडेंट से जो है बचा जा सके। हम आपको बचा सकें और आप अपने अनुभव से हमें ये बताएं कि ये परेशानी है, तो हम और ये इस चैनल पे आप इस चैनल को आप लाइक कर सकते हैं और अगर पसंद नहीं आता तो डिसलाइक कर सकते हैं। और अगर आपको ऐसा लगता है कि ये चैनल हमें रोज़ इस पे बात करें, हमसे बात करने की इच्छा होती है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो हम बात कर रहे थे, अभी तक हम ही ने पाचन संस्थान के बारे में टिप्स दिए, कुछ हम लोगों ने बात की, और ऐसे ही हमने श्वसन संस्थान पर कुछ बात की, और अब कुछ बात हम कर रहे हैं मूत्र संस्थान पे। तो हम कभी-कभी देखते हैं कि मूत्र संस्थान पे बात करते-करते हम पहुंच गए हैं कि दो तरह की व्यवस्थाएं हैं। एक तो मूत्र संस्थान के अपने सिस्टम की वजह से समस्या पैदा होती है, एक दूसरे अंगों से समस्या पैदा होती है, और एक बाहर से जो हमारे शरीर में परिवर्तन होते हैं रक्त में, उनके फिल्टर करने पर भी समस्या पैदा होती है। तो कुल मिलाकर हमने अभी देखा कि हम अब अभी सिस्टम की प्रॉब्लम्स देख रहे हैं कि सिस्टम की प्रॉब्लम से हमें कौन कौन सी बीमारी, एक्यूट नेफ्राइटिस कभी कभी पैदा हो जाती है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन किसी तरह से ब्लड का अगर किडनी पर पहुंच जाता है तो किडनी में सूजन आ जाती है, और वो अगर हम उसको फिजिशियन को दिखाते हैं तो वो थोड़ा सा ट्रीटमेंट देते हैं, एक्लाइजर वगैरह और एंटीबायोटिक दे करके उसको तत्काल रूप से क्यों और पेन किलर दे करके उसको सबसाइड कर देती है, और वो नॉर्मल काम करने लगती है किडनी, बशर्ते वो समय से पता लग जाए। अब दूसरी बात आई कि किडनी के ऊपर लोड जो पड़ रहा है वो ब्लड में हमारे अंदर हम जो चीज़ें खाते हैं पीते हैं उनमें यूरिया भी होता है, नाइट्रोजन भी होता है, सारी चीज़ें जो हम भोजन में खाते हैं, पानी से जो लेते हैं, वो सारी चीज़ें शरीर के अंदर जाती हैं और द्रव रूप में ही परिवर्तित होकर के शरीर उनमें से अपने आवश्यक तत्वों को ले लेता है। कभी कभी कई आवश्यक तत्व तादाद से ज़्यादा खा लिए हमने, या कोई कारण ऐसा बन गया जिससे उन तत्वों की आवश्यकता पूर्ति हो चुकी और उसके बाद भी बच गए, या कहीं शरीर डिनाई कर रहा है उसको लेने से। जैसे ब्लड में यूरिया बढ़ जाना, यूरिक एसिड बढ़ जाना, ब्लड यूरिया कहलाता है। तो ब्लड में हमारे में शरीर में क्या होता है कि हम जो खाना खाते हैं पीते हैं उसके अंदर यूरिया की मात्रा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और वो ब्लड में रह जाती है, वो फिल्टर नहीं हो पाती किसी कारण से, और उस यूरिया का बढ़ना जो परसेंटेज है जैसे जैसे बढ़ेगा उसमें वैसे वैसे समस्या आती चली जाती है। और उसके लिए हमें करना क्या है कि हम उसका जब ये देखें कि हमें उसे क्या होता है, उसे कई बार बहुत बड़े बड़े संकट पैदा हो जाते हैं, यहाँ तक कि कई बार बेहोशी तक का सामना करना पड़ता है। घुटनों में दर्द होने लगेगा अगर बूढ़ा है, और जवान है तो उसको कई तरह के उसको हिचकियाँ आने लगेंगी, उसको अकारण हिचकियाँ घंटों आ रही, घुटनों में दर्द हो रहा है, सर में दर्द है, बुखार हो गया। तो कई लक्षण ऐसे हैं जो यूरिया के बढ़ने की वजह से आ जाते हैं, और बाहर से फिजिशियन नहीं जान सकता। आपने दिखाया, उन्होंने कहा ठीक है दिखाओ, तो जीभ देखी, जीभ देखने में पता लगा रही इसकी जीभ में तो किडनी का संकेत है, तत्काल उसे कह दिया यूरिन टेस्ट कर रहा हो, यूरिन का टेस्ट हो गया है, पता लगा यूरिया बढ़ा हुआ है, ट्रीट कर दिया। अगर वो चीज़ या इन्फेक्शन कोई आ गया है तो यूरिक एसिड एक ऐसी समस्या रहती है, ज़्यादातर बच्चों में बूढ़ों में सब में, बच्चों में हिचकियाँ आनी शुरू हो जाएंगी, उल्टियाँ आनी शुरू हो जाएंगी, चक्कर आने शुरू हो जाएंगे, बहुत सारी ये बच्चों में जवानों में बूढ़ों में समान रूप से आती हैं। और घुटनों में दर्द है, जोड़ों में दर्द है, कमर में दर्द है, ये सारे दर्द जो है ना वो यूरिया के बढ़ने से कभी कभी बहुत परेशान करते हैं, चक्कर इसके साथ आते हैं, और इसकी पहचान होने पर तुरंत जो है ना वो फिजिशियन के पास जा करके और अपना पेशाब टेस्ट कराओ, ब्लड में यूरिया है तो ब्लड टेस्ट कराओ, और ब्लड यूरिया का पता लगते ही उसका प्रॉपर ट्रीटमेंट फिजिशियन से ले लो, और फिजिशियन ट्रीटमेंट दे देगा, उस समय से आपको कंट्रोल हो जाएगा, तो और उपद्रव जो होते हैं वो नहीं होंगे और आपका स्वस्थ रहेंगे आप। और अगर ये उपद्रव आपने नहीं रोके और ये भयंकर रूप धारण कर लिया तो आपको बहुत परेशानी होगी,
हॉस्पिटलाइजेशन भी करना पड़ेगा, आपको और भी दिक्कतें आ जाएंगी। तो उन सब के होने से पहले हमें सोचना ये है कि हम समय से ब्लड यूरिया को बढ़ने से रोकें, यूरेमिया न होने दें, और ये सब चीज़ें साधारण रूप से टेस्ट कराने के बाद पता चल जाती हैं। और उसके बाद फिजिशियन के पास जाएं, फिजिशियन आपकी राय दे करके, फिजिशियन आपको राय दे करके और ट्रीटमेंट देगा, आप आराम से ठीक हो जाएंगे। तो कोई दुर्घटना नहीं हो पाएगी। ये हम समझते हैं कि ये किडनी से संबंधित जो बीमारियां आती हैं, जो किडनी के अपने सेल्फ डिस्टर्बेंस से जो बीमारियां पैदा होती हैं, उनके बारे में हम जिक्र कर रहे हैं, उनके लक्षण बारे में बता रहे हैं। तो देखते रहिए ह्यूमन हेल्थ, डॉक्टर जे चंद्र मिश्रा। आओ अपने शरीर से बात करें प्रोग्राम के अंतर्गत। अगर आप इस प्रोग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए, और पसंद आता है तो लाइक करिए, अगर पसंद नहीं आता डिसलाइक करिए। और अगर आपको हमारे साथ रोज़ वार्ता करनी है, इस वार्ता में रोज़ शामिल होना है, तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको रोज़ाना हमारे ऐसे टिप्स के समय मिलने का मौका मिल जाए और अपने विचारों से हमें अवगत कराते रहें। अच्छा लग रहा है, आप लोग काफ़ी अच्छा रेस्पॉन्स दे रहे हैं, लेकिन अभी जुड़ नहीं पा रहे हैं। और इस जुड़ने के लिए आप जुड़ेंगे, लाइक करेंगे, डिसलाइक करेंगे, तो हमें पता लगेगा हमारी आवाज़ आप तक पहुंच रही है। जहाँ तक हमें जाना है, हमें जाना है रूरल एरिया में, हमें जाना है पर्वतों में, हमें जहाँ पर मेडिकल फैसिलिटीज़ की अभाव है, जहाँ अस्पताल नहीं है, 2 लोग रहते हैं, हमें वहाँ जाना है और उनसे बात करनी है, और उन्हीं के लिए प्रोग्राम बनाया है। तो कृपया हमें, अगर आपके माध्यम है ऐसा, तो आप वहाँ पहुँचा दीजिए, उन तक ही हमारी आवाज़। और हमारा प्रयास है आपके द्वारा पहुँचे, किसी के द्वारा पहुँचे, नेट के द्वारा पहुँचे, यूट्यूब के द्वारा पहुँचे, फेसबुक से पहुँचे और व्हाट्सएप से पहुँचे, जैसे भी है दूसरों तक हमारी आवाज़ उन लोगों तक पहुँचा दीजिए। शहर में तो लोग ज़्यादातर जानते हैं इन सब बातों को, साधारण है, लेकिन उन गाँव के गाँववासी जो बेचारे रहते हैं, उनको पता नहीं होता, वो बहुत बड़ी मुसीबत पड़ जाते हैं, उनको वो बच जाएँ इस मुसीबत से। तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा गाँव के क्षेत्र में, पर्वतीय क्षेत्र है, रूरल क्षेत्र है, उसमें पहुँचाने की कोशिश करिए, जिससे कि उन लोगों को कुछ राहत मिल जाए और हमसे वो हमारी बात, हमारी आवाज़ उन तक पहुँच जाए। धन्यवाद।